गाइस, मैं हूं देव कुमार। तो वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम जा रहे हैं गाड़ी का काम करवाने। थोड़ी सी सस्पेंशन में दिक्कत आ रही है, सस्पेंशन में आवाज़ आ रही है ये टिक टिक की, जिस कारण से थोड़ा इरिटेट सा लगता है। गाड़ी चलाते हैं तो नीचे से, गाड़ी के नीचे से आवाज़ आती है टिक टिक की, तो वो मुझे पसंद नहीं है। तो आज हम गाड़ी कार एक्सपर्ट लेके जा रहे हैं, तो पूरी वीडियो देखना। आपको सारा काम दिखाऊंगा मैं गाड़ी का, कि क्या क्या चेंज हुआ है, किस कारण से आवाज़ आ रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। गाइस फाइनली हम आ गए हैं कार एक्सपर्ट। अब चेक करवाते हैं गाड़ी में क्या दिक्कत, क्या परेशानी है। तो गाइस ये भाई जा रहे हैं हमारे साथ टेस्ट ड्राइव के लिए। ये बताएंगे कि किस चीज़ की आवाज़ आ रही है नीचे से गाड़ी के। इसके गाड़ी का जो सस्पेंशन है उसमें थोड़ा साउंड आ रहा है। जैसे कि एक तो इसकी जो फ्रंट लिंकें हैं, अच्छा, वो वीक हो चुकी हैं, और दूसरा गियर बॉक्स इसका रहा हुआ है बैलेंस रोड के बुशें, अच्छा, जो कि वो भी लग रही है, इसलिए थोड़ा साउंड आ रहा है। ठीक है। तो भाई का कहना ये है कि इसकी लिंकिंग रोड है और गुस्से वगैरह जो है वो कट चुकी है, जिस कारण से थोड़ी खड्डे खुड्डे में आवाज़ आती है। अब चलते हैं कंपनी वापस से। यूज हुई पड़ी है, इधर टाइट है, इसमें प्ले हो जाती है, ये खराब होगी। इसी कारण से आवाज़ आती है। हाँ, टक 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 के इसकी आवाज़ है। और दूसरी वो किसकी आवाज़ आ रही थी? दूसरी वो रबड़ों की छोड़ के वो रबड़े लगी है उसकी। अच्छा। तो गाइस ये लिंकिंग रोड की आवाज़ थी, भाई ने बताया। और रबड़े की भी चेंज होगी, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। ये ओके है वैसे, देखो यहाँ से थोड़ी सी बिल्कुल ओके है। नहीं डलवाई हुई आपकी? भाई दूसरी वाली ओके निकल गई है, पहली वाली वो साइड वाली खराब थी, ये वाली सही है। भाई जंपिंग रोड बुश वीक हो गए थे, और भाई जंपिंग रोड बुश खोल रहा है क्योंकि ये प्ले होने लगे थे, प्ले नहीं होने चाहिए थे। तो गाइस ये है जंपिंग रोड बुश, क्योंकि ये प्ले होने लगी थी, ये प्ले नहीं होनी चाहिए थी, इस कारण से भी आवाज़ आ रही थी टिक टिक की। तो ये उतरवा लिया, अब डालते हैं अपने नए। ये रबड़े ले आए भाई, तो ये डालेंगे। वो रबड़े ख़राब हो गए थे, साथ में लिंकिंग रोड डाल दे दूँगा ना। ये ख़राब रोड है, इस कारण से आवाज़ रही थी। ये देखो, ये आसानी से ऊपर नीचे हो रहा है आराम से, इस कारण से आवाज़ आ रही थी। और ये देखो यहाँ से ये टाइट थी, इससे आवाज़ नहीं आ रही थी। तो गाइस ब्रेक पैड भी इसके सारे के सारे ख़त्म हो चुके थे, नए हुए हैं। और ये ब्रेक पैड भी डालेंगे गाड़ी में। तो ये TVS कंपनी की है, TVS कंपनी के भी ठीक रहते हैं, तो ये डालेंगे। ये है पुराने, देखो गाइस सारे के सारे ख़त्म हो गए हैं। तो गाइस सिलेंसर के अंदर देखो पूरा कार्बन है। सिलेंसर खुलवा के पानी मुड़वाएंगे हम, तो सिलेंसर को साफ़ करवाएंगे। तो भाई खोल दो सिलेंसर, खोल दो। भाई ने सिलेंसर उतार दिया है, तो साल 6 महीने के अंदर सिलेंसर भी साफ़ करवा लेना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर जो भी जितना भी कार्बन है वो निकल जाता है। अब मैं आपको कार्बन दिखाता हूँ इसके अंदर। भाई देखो कितना कार्बन निकले।
तो गाइस फाइनली हो गया काम पूरा अपनी गाड़ी का। अब देखते हैं कितना बिल बनता है गाड़ी का। तो गाइस फाइनली हो गया काम पूरा। तो गाड़ी के अंदर 2200 रुपये तक का खर्चा है। तो भाइयों ने बहुत ज़्यादा सहयोग किया है और सर्विस भी बहुत अच्छी थी इनों की। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहिए। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।